आंदा पे बैठे रगड़े ही करें लग रही स्टार्ट करके दी आवाज आवाज दी फिर करने लैन साउंड प्रॉब्लम ट्रेलर सोनी गड्डी है ना स्टार्ट करो जरा ना है बात अच्छा अच्छा थकी रेस है गूंगी बात नहीं और दे रेस हल्की रेस कर है बात बात नहीं चलो बंद करो चल चल आराम ना रख के ना यह सिलिकॉन साफ कर ला माड़ी जी सिलिकॉन पिछले पासे सिलिकॉन ना आवे रिंग नूं लाउणी पिछले पासे सिलिकॉन आंदी हो फिर वो थोड़े टाइम ढीला कर देगा टाइम ढीला कर मामूली जी सिलिकॉन लाई हल्की हल्की हो रिंग जो पिछे ना जाए।
ਕੀ ਸੀ ਪੁੱਠਾ ਸੀ। ਦੇਖ ਹੁਣ ਟੈਟ ਹੋਇਆ ਬਸ ਠੀਕ ਆ ਦੱਸੋ ਇਹਨੂੰ ਆ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਆਇਲ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਸਹੀ। ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਆਪੇ ਹੀ ਜੋ ਕਰਨਾ ਕਰੇਗਾ कसो भाई टैबलेट कर ले वो जो उसने पीछे से निकाला था ना उसको चेक कर लीजिएगा वो खराब ना हो। जेन्युइन हो गया हमने जो चाह रहा होगा वो करेगी ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਪਰ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾਉਂਗੇ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਵਾਲੇ ਕਮੈਂਟਸ ਵੀ ਕਰਨੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ नहीं जी मैं तो उसमें मैकेनिक की वीडियो भी मैंने तो उसका नाम पूछा कि मैकेनिक ने हमने किया है नहीं हम मतलब आप लोग गेर आए नहीं करना दूंगा तू हो सकता है करना तुम्हें तुम किए काम दो भी कोई भी हो रहे हैं सुबह तक इंजन बहुत ज्यादा कम है गेयर ना लग रहा था कि इंजन आगे पीछे हो रहा है गेयर ना लाइए नहीं गियर नहीं गियर तो बाद रही ना इंजन सही चलो केड़ी साइड ब्रेक कर दी होता जी ड्राइवर साहब नहीं व्हील ब्रेक ओए हाय कर लो ये देखना वो लाग टुटा आया ये लाग दोवें इको जिहा है ना इदां दे है ना इत्थे पता लग जाना ना ਜਾਂ ਉਦਾਂ ਦਾ नहीं टुटा है ना चलो ये अपना ऐड कर देगा अपना बाद डिस्काउंट बाद आनी है हाँ घुमा के देखो सही है चल दसो लाग तो नहीं ना लगता तवे दे नाल
सही है लो चलो ये ला ये इसी जगह नहीं चाबी लिया बस ठीक पा दे वीडियो बनाइए चलो पाओ है